तो दोस्तों ये है अपनी SDB Zena एयर राइफ़ल, नो लाइसेंस नीडेड, ऑल ओवर इंडिया। बाय करने के लिए आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, आप हमारी वेबसाइट पे जा सकते हैं। स्प्रिंग पिस्टन डिज़ाइन के साथ आती है, पावर बहुत अच्छी है, डायना 35 की हूबहू कॉपी है। बाकी इसका बीचवुड स्टॉक बहुत अच्छा है एंड गोल्डन ट्रिगर दे रखा है। सारे पैलेट्स मैंने चला के देखे, इसमें इंपोर्टेड एंड बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं। इसकी लुक मुझे बहुत अच्छी लगी, स्पेशली जो इसका नेचुरल वुडन स्टॉक है, बहुत ही अच्छी फिट एंड फिनिश है एंड बहुत अच्छी ब्लोइंग दे रखी है। ये देखिए, बाय करने के लिए आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, आप हमारी वेबसाइट पे जा सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया डिलीवरी कर दी जाएगी विद इन 7 days एंड कैश ऑन डिलीवरी इज ऑल्सो अवेलेबल। होप यू लाइक माई वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग, हैव अ नाइस डे, बाय दोस्तों।